बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको Vivo Y20 में स्पीकर की सेटिंग के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, आपने सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपने सेकंड लास्ट में सिस्टम में प्रेस करना है। यहाँ से आपने ये जो नीचे से थर्ड नंबर वाला है रीसेट ऑप्शन, यहाँ पे ओके करना है और यहाँ पे आपने थर्ड नंबर पे ओके करके ये रीसेट ऑल सेटिंग कर देना है। तो इस तरह से आपके जो स्पीकर होगा वो सेट हो जाएगा, यानी कि अगर उसका वॉल्यूम लो है तो वो वॉल्यूम पूरा बाय डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और मेरे वीडियो पूरी देखा करें, ये आपकी मेहरबानी होगी। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप बर वक्त आप तक हर वीडियो मेरी पहुँचती रहे।